लाइन कैसे लगा, एक लाइन बीच में लगाएगा तो फिर फुटा काम कर देगा बीच में। एक फुट बीच में लगा ले। हाँ इसमें बीच में लगा ले एक, फिर वही फुटा काम कर देगा 12 इंच। उसे काट लेंगे, कटर तो कट जाएगा उससे, जगह तो कटेगा। भैया की बताइए। नहीं देखो और यूँ नहीं है, नीचे वाला नहीं होगा। ये भी लगा निशान, इसमें लगा निशान। मेरे साथ तो मुड़ाई मुड़ाई काटनी पड़ जाती के साथ है।